Today topic is connective tissue. In the connective tissue, we already studied that there are some structures present in the connective tissue, and these are the cells, the fibers, and ground substance. Last time we studied the different types of cells, the resident cells and the migrant cells. Now we will continue in this lecture the other structures, and other structure is the ground substance. We said that in the connective tissue there is abundance of ground substance and less other structures, cells and fibers, as compared to the epithelium. In the epithelium we said that there are the, when we studied the epithelium, we said that in the epithelial tissue, there are cells. And in cells, there are very little ground substances there. And below here is the connective tissue. Here it is the ground substance, and less cells are present in between this. So this is the difference between the epithelial tissue and the connective tissue. The next, we said that there is the ground substance. In the ground substance, this structure, this is the two types of the ground substance. This one is this core, central core is the protein, and these are the proteoglycan. So these are the protein and glycan, these fibers, and this is just brush, jo bottle brush hai, jis brush se aap usme jo bottle ko saaf karte ho ya usko feeder ko saaf karte ho, us brush ki tarah ye hai iska jo structure, ke pora protein hai aur glycans hai. Is tarah jo dusra uska molecules hai usme glycoprotein hai, the globular part of the है, और उसके बाद उस पे proteins हैं. तो इस तरह इनका आपस में covalent bonds और आपस में union है, तो वो एक mesh सा, एक jet like structures वो बन जाता है, जो कि ground substance है. और इसमें ऐसे है कि जैसे आप उसमें अपने custard खाली बनाया और custard में एक thick सी jelly जो बन जाती है, तो वो jelly जो है this ground substance जो है वो बना रहा होता है. तो उसमें तीसरा भी है, गैट है, जिसको हम कहते हैं ग्लाइकोसामीन ग्लाइकेन. तो वो स्ट्रक्चर्स हैं, हेपरिन्स है, कंड्राइटिन सल्फेट्स है. तो ये स्ट्रक्चर सारे मिलके एक जेल लाइक स्ट्रक्चर्स, तो दैट इज द ग्राउंड सब्सटेंस. नेक्स्ट, इन दिस कनेक्टिव टिश्यू देयर आर फाइबर्स, एंड दीज फाइबर्स आर द three types of fibers, the collagen fibers, the elastic fibers, and the reticular fibers. अब जो fibers हैं, different types के fibers हैं, और इनको हम individually देखेंगे कि ये fibers का काम क्या है, what they are doing. तो collagen fibers में हम देखेंगे कि वो ऐसे हैं, जैसे rigid structures हैं. तो rigid structures हैं, उसको थोड़ा सा तोड़ें, थोड़ा सा बेंड करें तो टूटता नहीं है, स्ट्रॉन्ग है. तो ये कोलेजन फाइबर्स हैं. और दूसरा जो है उसकी फैमिली है, फैमिली ऑफ प्रोटीन, कि उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स हैं, बहुत सारी प्रोटीन हैं, 20 फैमिली ऑफ प्रोटीन है. उसमें मेनली कॉमनली जो दो उसमें अमीनो एसिड्स हैं, ये एडॉक्सी प्रोलीन है और एडॉक्सी ज़ाइलीन. तो ये दो जो हैं अमीनो एसिड, ये कॉमन है. अदरवाइज बहुत सारे और भी अमीनो एसिड्स हैं, मगर these two are common in all these family of proteins हैं. अब ये जो हैं collagen fibers हैं कहाँ पे, तो ये skin है, जो हमारी skin है body की, उसमें ये collagen fibers हैं. उसके बाद next है कि basal lamina, जैसे ये epithelial है, उसके नीचे जो है उसकी basement membrane है, तो this is the basal lamina है. तो इस जगह पे ये collagen fibers जो हैं उससे वो बना होगा. नेक्स्ट, उसमें cartilage हैं, जैसे ये है
ये स्टर्नम है और ये उसके कार्टिलेज है, तो ये कार्टिलेज में ये फाइबर्स उसमें हैं। नेक्स्ट उसमें जो बोन है उसमें भी एक ओरिजिन फाइबर्स हैं। जब हम बोन को पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि जो ओवर्शियल सिस्टम और सारा स्ट्रक्चर बन रहा है तो उसमें कोलेजन फाइबर्स का क्या रोल है। तो जो स्मूथ मसल्स हैं, जैसे हम इंटेस्टाइन के मसल्स हैं उसमें मूवमेंट होती है, तो वहाँ पे भी फाइबर्स हैं ये। तो दीज आर दी डिफरेंट साइड्स ऑफ द कोलेजन फाइबर्स। अब यह है कि टाइप्स, यानी कोलेजन फाइबर्स कितने टाइप्स के हैं। हमने कहा कि वो मसल में हैं, वो उसमें बोन्स में हैं, वो स्किन में हैं, बेजल लेमिना में हैं, तो उनका क्या है। जैसे आप बनाते हैं कि आपने ये एक टेंट है, तो ये आपने उसको लगाना है, तो उसको आप उसको लिए आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के जो रोप्स हैं, जो रस्से हैं, वो आप लगाएंगे और उसके साथ उसको टाई करेंगे, तो वो एक टाई करेंगे तो बड़ा रस्सा होगा। या आपने दो हैं कपड़ा जो आपने सीना हो तो उसको आप टाई करेंगे तो वहाँ पे आप बरीक थ्रेड लेंगे। तो इस तरह ये हैं कि डिफरेंट टाइप्स के जो फाइबर्स हैं किस किस जगह पे वो इस्तेमाल हो रहे होते हैं। तो इसमें हम देखें कि एक फाइबर्स है जो फाइबर बना रहे हैं, कोलेजन फाइबर्स बना रहे हैं, तो उसमें टाइप उसकी 1, 3, 4, 11 दूसरा जो है वो नेटवर्क है, ये नेटवर्क है, या उसको हम कहें कि वो बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये जो हमने बात की थी ये बेसमेंट मेम्ब्रेन जो बना रहा है तो वो टाइप 4 का कोलेजन फाइबर्स है। उसके बाद ये जो कोलेजन फाइबर्स है, जैसे ये कोलेजन फाइबर्स है, ये कोलेजन फाइबर्स है, ये कोलेजन फाइबर्स है, ये कोलेजन फाइबर्स है, तो वो कोलेजन फाइबर्स को आपस में जो फाइबर्स जोड़ रहे हैं, तो दीज आर कॉल्ड दी एसोसिएटेड फाइबर्स। तो ये एसोसिएटेड फाइबर्स हैं जो उन फाइबर्स को आपस में जोड़ रहे होते हैं। तो वो जो हैं वो हैं टाइप ये 9, 12, 14 है। तो ये उसकी ग्रेडिंग है कि डिफरेंट ग्रेड्स का, जैसे आप धागा इस्तेमाल करते हो या सूचर सर्जरी के लिए इस्तेमाल करते हो, कोई 2-0 सूचर करना है, 1 इस्तेमाल करना है स्केप के लिए और करना है, इंटेस्टाइन के लिए और करना है, तो ये डिफरेंट उसकी ग्रेडिंग है। अब ये नेक्स्ट जो है उसमें है दीज आर दी एंकरिंग फाइबर्स, कि उनको आप एंकर उसको आपस में सी रहे हो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को, जैसे ये सेल्स हैं, 1 सेल है, दूसरा सेल है, तो उसमें जो आपस में एडिशन है उसमें डेस्मोसोम्स हैं, और ये जो है प्रोटीन उनको आपस में जो एंकरिंग जो जोड़ रहे होते हैं, तो दीज आर दी एंकरिंग फाइबर्स हैं। और दीज आर दी टाइप 7 के फाइबर्स हैं, दीज आर दी एंकरिंग फाइबर। इस तरह ये 4 टाइप्स के मेनली जो हमारे पास कोलेजन फाइबर्स हैं वो आ रहे हैं। तो उनका डिफरेंट फंक्शन है, जहाँ पे ज़्यादा सख्त काम है वहाँ पे इतना थिक फाइबर होगा, जहाँ पे मैन्यूट काम है वहाँ पे थिन फाइबर जो है वो होगा। तो अब इसमें देखें कि इसका कैरेक्टरिस्टिक है कोलेजन फाइबर का क्या है, कि ये उसके अंदर फाइब्रिल्स हैं विच हैव गैप्स एंड स्पेसेस एंड ओवरलैप एट अदर पॉइंट, सो लुक लाइक स्ट्राइएशंस, यानी ये है कि यानी एक फाइबर है कोलेजन फाइबर्स है। अब इसको जब हम माइक्रोस्कोपिकली देखें तो इसके अंदर बहुत सारे थिन फाइबर्स हैं जिनको हम कहते हैं दीज आर दी फाइब्रिल्स। तो ये फाइब्रिल्स हैं। अब ये जो फाइब्रिल्स हैं ये मतलब यूनिफॉर्म उनकी लेंथ नहीं है, तो वो उस जगह पे उनका आपस में गैप है। तो यहाँ पे जब आप गैप पे आप देखेंगे तो वहाँ पे थिन आपको लाइट नजर आएगा, जहाँ पे आप ओवरलैपिंग होगी तो वहाँ पे आपको डार्क जो है वो उसमें नजर आएगा। तो इस तरह जब आपको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो आपको उसमें स्ट्राइएशन, जैसे उसमें स्ट्राइटेड मसल में स्ट्राइएशन नजर आती है, इस तरह इसमें भी आपको स्ट्राइएशन नजर आएगी। इंडिविजुअल कोलेजन फाइबर्स नॉट ब्रांच। अब ये जो है कोलेजन फाइबर है, ये फाइबर्स
अब ये स्ट्रेट है, ये ब्रांच नहीं, कोई इसकी ब्रांचिंग नहीं है, ये कि ऐसे ब्रांच करे, ऐसे करे, ऐसे करे, ऐसा उसमें कुछ नहीं है। तो ये स्ट्रेट है, मगर ये है जब आप इसका बंडल, ये एक पूरा बंडल बन गया, तो इसमें जैसे गट्ठा ये बन गया, तो एक और गट्ठा ये उसका फाइबर्स का बन गया। तो अब ये जो गट्ठे हैं, ये ब्रांच इसका इसके साथ कनेक्शन जो है वो हो जाएगा। इस तरह ये उनकी ब्रांचेस हैं, क्योंकि कुछ फाइबर बाहर निकल के दूसरे गट्ठे से निकल के तो वो आपस में ब्रांच कर देंगे, मगर इंडिविजुअल फाइबर जो है वो ब्रांच नहीं करेगा। अब ये उसकी स्ट्रक्चर्स है ट्राई हेलिक्स। इसमें आप देखें कि जो मॉलिक्यूल्स हैं वो तीन हैं, एक ये है, ये है, ये है। तो अल्फा ये है और ट्राई हेलिक्स, जैसे उसमें डीएनए में हम हेलिक्स कहते हैं, तो ये ट्राई हेलिक्स जो है वो उसका स्ट्रक्चर है। तो इस तरह ये फाइब्रिल्स हैं और ये आपस में, यहाँ पे जो लाइट है और डार्क है तो स्ट्राइएशन है, तो ये उसके हैं जो बंडल्स हैं वो बनेंगे, तो ये इस तरह स्ट्राइएशन नजर आए। तो यहाँ पे हमने जो बात की थी कि वो एंकरिंग फाइबर्स हैं और ये एपिडर्मस है, स्किन है ये, तो ये ऊपर ये एपिडर्मस है और नीचे ये डर्मस है सारा। तो यहाँ पे जो उनका बेसल लैमिना है और यहाँ पे उनके आपस में जो उनको यूनियन उसको कर रही है, तो जो कोलेजन फाइबर्स उसको यूनाइट करेंगे। अब नेक्स्ट जो फाइबर्स हैं वो रेटिकुलर फाइबर्स। तीन फाइबर्स की हमने बात की थी, कोलेजन, इलास्टिक एंड रेटिकुलर। तो रेटिकुलर फाइबर जो हैं वो एज कम्पेयर टू कोलेजन जो हैं वो बहुत थिन हैं, और ये जो फाइबर्स हैं ये बंडल्स, इस तरह के बंडल नहीं बनाते, बल्कि इसमें जो इंडिविजुअल फाइबर्स हैं वो ब्रांच करेंगे। ये फाइबर्स हैं, ये फाइबर्स हैं, तो ये ब्रांच करेगा। तो इस तरह रेटिकुलम मीन के एक रेटिकुलम है, एक मेश है, तो इसमें जो है ये रेटिकुलोसाइट्स हैं, ये रेटिकुलोसाइट्स हैं, ये उनकी ब्रांचिंग है। तो इस तरह ये सेल्स है, ये उसकी ब्रांचिंग है, ये सेल है, ये उसकी ब्रांचिंग है। तो इस तरह ये जो है एक मेश जो है, क्योंकि इनकी आपस में ब्रांचिंग की वजह से एक रेटिकुलम वो बनेगा और वो मेश बनता है। अब ये मेश जो है हमें कहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत है, वो मेश हमने कहाँ पे बनाना है। एक तो जो हमारे पास लिम्फ नोड्स हैं वहाँ पर फिल्ट्रेशन हो रही होती है, तो वहाँ पे चाहिए होता है, स्प्लीन है उसमें चाहिए होता है, जो हमारा एंडोक्राइन सिस्टम है वहाँ पे चाहिए होता है, लिवर में फिल्ट्रेशन हो रही होती है तो वहाँ पे चाहिए होता है। तो इन एरियाज में मेश जो बनने होते हैं तो वहाँ पे ये फाइबर्स जो हैं वो रेटिकुलम के वो काम करते हैं। इसमें एक्चुअली ये हैं कोलेजन ही हैं, क्योंकि बेस हमने कहा था कि जो फाइब्रोब्लास्ट हैं वही सबको सीक्रेट कर रहे होते हैं। तो अब इसमें ये टाइप थ्री के कोलेजन फाइबर्स हैं, स्थिन हैं, तो वो रेटिकुलम जो हैं वो बनाएंगे। तो जब इसकी खास बात है कि जब इसको हम स्टेन करते हैं तो इसको हम जो नॉर्मली है, जैसे इओसिन है और जो उसके है इमटाक्सिलिन इओसिन, उससे स्टेनिंग नहीं होती, उसकी स्टेनिंग होती है जो हमारा है उससे जो है सिल्वर नाइट्रेट। तो सिल्वर नाइट्रेट जो है वो उसको स्टेन करता है, तो ब्लैक उसका जो शेडो आएगा वो ब्लैक कलर आएगा। और जब आप ड्रा करेंगे उसको अपनी पेंसिल से, तो फिर आप उसको लेड पेंसिल से ड्रा करेंगे, क्योंकि उसमें वो आर्जिनोफिलिक है तो वो उससे वो होगा, अदरवाइज नॉर्मली उससे स्टेन उस तरह की कलर कंट्रास्ट नहीं होगा, उसमें डार्क कलर जो है वो आएगा। ये फाइबर्स की हमने बात कर ली कि जहाँ पे हमें फिल्ट्रेशन चाहिए, हम तो उस जगह पे हमें ये उसमें है, जैसे हमने बात की पहले स्प्लीन है, एंडोक्राइन है, बोन मैरो है, तो एंडोमाइसियम न्यूरोमाइसियम इस जगह पे ये फाइबर्स हमें चाहिए होती हैं, वहाँ पे ये मैश बनाते हैं। तो अब इनका रीजन
सब का हमने कहा था कि एक ही है मगर फाइब्रोब्लास्ट है मगर कुछ एरियाज में जैसे लिम्फाइड टिश्यू है वहाँ पे रेटिकुलोसाइट्स जो है ये सेल रेटिकुलोसाइट्स के वही इनको स्क्रीन करके ये उसको रेटिकुलम वो बनाएंगे। तो उसके अलावा ये उसकी जो एंडो न्यूरियम है और एंडोन्यूरियम क्या है वो हमारी जो नर्व है जो एक्सॉन है सेंटर में एक्सॉन है उसके राउंड जो कवरिंग है दैट इज द एंडोन्यूरियम। यहाँ पे जो सेल्स हैं वो श्वान सेल्स हैं तो वो श्वान सेल्स वहां पे इसको स्क्रीट करेंगे या जीआईटी में जो स्मूथ मसल है वो उसको स्क्रीट करेगा। ये है रेटिकुलम आप देखते हैं कि उसमें जो उसका आ रहा है शेडो वो डार्क आ रहा है उसमें सिल्वर नाइट्रेट स्टेन। नेक्स्ट है इलास्टिक फाइबर्स हैं और ये एक सिस्टम है इसमें जो उसकी इलास्टिसिटी है वो ये इलास्टिक है जैसे रबर को हम खींचते हैं तो उसको हम जैसे ये रबर हो तो ये तकरीबन इससे डेढ़ गुना इतना जो है वो लार्ज हो जाएगा ये उससे हाफ ये और वन को पूरा तो इतना ये उसकी इलास्टिसिटी जो है वो हो जाती है कि वो उसको जब चाहिए होता है जैसे हमारी ब्लड वेसल्स हैं इंटेस्टाइन है उसमें यूरिनरी ब्लैडर्स है आलो मिजरा है तो उस जगह पे जहाँ पे इलास्टिसिटी चाहिए है होता है ब्लड पंप करता है तो वहाँ पे इलास्टिसिटी चाहिए होती है तो इस तरह वहाँ पे वो इलास्टिक फाइबर्स जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। अब इसमें डिफरेंट पार्ट्स हैं उनकी जो डेवलपमेंटली है फुल डेवलपमेंट हाफ डेवलपमेंट तो इस तरह ये एग्जैक्टिलॉन जो हैं ये जोन्यूल्स हैं तो एग्जैक्टिलॉन जोन्यूल हैं उसमें ये आईबॉल है हमारा तो इसके अंदर जो है ये तो ये लेंस है और लेंस के अंदर ये फाइबर्स हैं जो लेंस को होल्ड किए हुए तो ये हैं जो इलास्टिक उसका हो वो दैट इज दी एग्जैक्टिलॉन। तो उसके बाद एल्यूनालिन है जो डर्मस और स्वेट ग्लैंड है जैसे स्किन की लास्ट स्लाइड पे हमने देखा कि ये स्किन है और उसमें जो स्वेट ग्लैंड है अगर वो उसमें हो तो उस एरिया के अराउंड जो है वो एल्यूनालिन है तो वो फाइबर्स उसमें वो आएंगे। तो दूसरा फिर जो प्रॉपर प्लास्टिक फाइबर्स हैं वो हैं और जो लंग्स में हैं जैसे हम सांस लेते हैं तो हमारे इन्फ्लेट कर लेते हैं लंग्स को फिर वापस लेते हैं तो फिर वापस रिकॉइल कर जाते हैं तो वो इलास्टिसिटी जो है उसमें आती है जो टेंडन हैं ब्लड वेसल्स हैं तो उन एरियाज में जैसे ये टेंडन है तो यहाँ पे वो है कि हम मूव करते हैं अपनी लेग्स को और उस तरह वो उसमें इलास्टिसिटी रहती है तो ये उसमें है। तो ये तीन उसके फाइबर्स तीन टाइप्स के ये फाइबर्स हैं। अब हमने पढ़ लिया कि उसमें सेल्स थे उसमें ग्राउंड सब्सटेंस था उसमें फाइबर्स थे तो अब इन सारी चीज़ों को देखते हुए कि किसमें कितने सेल्स हैं किसमें कितने फाइबर्स हैं किसकी ओरिजिन कहाँ की है तो इस तरह हम जो हमारा कनेक्टिव टिश्यू है उसको क्लासीफाई कर सकते हैं कि कौन सा कनेक्टिव टिश्यू कहाँ पे है उसकी ओरिजिन अगर वो एम्ब्रियानिक है फ्रॉम द बर्थ है तो फिर हम उसको एम्ब्रियानिक कनेक्टिव टिश्यू कहेंगे। तो उसमें जो एम्ब्रियानिक है उसमें जैसे ये मेसेनकाइमल है उसमें मेसेनकाइमल है और म्यूकस। अब ये जो मेसेनकाइमल है ये प्लूरीपोटेंट है जहाँ से आगे जनरेट हो रहा है जो फाइब्रोब्लास्ट है एडिपोस है तो वो भी वहाँ से आएगा। तो ये म्यूकस है और म्यूकस जो है एडल्ट में ये जो इंटरवर्टिब्रल डिस्क है डिस्क के अंदर जो है यहाँ पे जैसे ये डिस्क है और डिस्क के अंदर
उसके बाहर उसके फाइबर्स पार्ट है, अंदर उसका पल्प लाइक पार्ट है जिसको न्यूक्लियस पल्पोसेस कहते हैं। तो ये न्यूक्लियस पल्पोसेस जो है, दिस इज ओरिजिन ऑफ दिस म्यूकॉइड, जो टिश्यू है वो उसका है। उसके बाद जो है प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू है, जिसमें हम लूज कनेक्टिव टिश्यू कहा और डेंस कनेक्टिव टिश्यू कहा। डेंस जो है उसमें फिर यह है कि वो रेगुलर है और इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू वो उसमें आएगा, और उसके अलावा स्पेशल जो है वो उसमें नेक्स्ट जो है वो पार्टिकुलर एडिपोज जो है वो आएगा उसमें स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू। तो ये फाइबर्स हैं, जैसे कि हमने देखा कि वो इन बिटवीन एसोसिएशन है जिसको रिकॉइल कर जाते हैं, इलास्टिक जब हो तो फिर वो स्ट्रेच कर जाते हैं, तो मगर आपस में वो इंटरकनेक्टेड हैं, क्रॉस लिंक हैं, जो मादर पितर के आज़ाद नहीं हैं, तो वो दोबारा से रिलैक्स फॉर्म में आ जाते हैं, स्ट्रेच फॉर्म में ऐसे आ जाते हैं। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू है, ये लूज आप देखें कि उसमें काफ़ी सारा गैप है, और ये उस एरियाज में हो गए जहाँ पे हमें सप्लाई चाहिए होगी, ब्लड वेसल चाहिए होंगी, वेन चाहिए होंगी, तो वहाँ पे हमें ताकि उनको कंप्रेस ना हो उसके लिए हमें चाहिए। तो डेंस कनेक्टिव टिश्यू में हमने बात की कि वो रेगुलर है और इरेगुलर है। तो रेगुलर जो हम बात करते हैं, तो उसमें जो कोलेजन फाइबर्स हैं वो एक लाइन में हैं, रेगुलरली अरेंज्ड हैं, तो अब इस लाइन में फिर लाइंस में ही उसके स्टीलेट सेल जो हैं फाइब्रोब्लास्ट होगी, फिर लाइंस ऑफ द कोलेजन फाइबर्स। फिर उसमें ये फाइब्रोब्लास्ट, क्योंकि उन्होंने स्प्लिट करना होता है कॉलेजन को, तो इस तरह ये रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू जो है। और इसमें आप देखें कि जो यहाँ पे भी कुछ फाइबर्स हैं रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू के, तो इन बिटवीन ये जो एरिया है यहाँ पे कुछ लूज कनेक्टिव टिश्यू होगा। अब ये जो लूज कनेक्टिव टिश्यू है उसमें उसने क्या करना है, तो इसमें ब्लड वेसल्स हैं, जैसे ये है ये क्लासरूम है, तो आप इसमें देखें चेयर्स हैं बनी स्टूडेंट्स के बैठने के लिए हैं, मगर अगर इसमें अगर रास्ता ये पैसेज ना हो तो स्टूडेंट को जंप करके जाना पड़ेगा ना ऊपर, तो इस तरह वो ये उसमें ये पैसेज हैं जिसमें से स्टूडेंट पास ऑन करेंगे, इजीली मूव करेंगे, अपने प्लेसेस पे चले जाएंगे। तो सिमिलरली इन डेंस पार्ट में कुछ लूज एरिया है जहाँ पे उनको खुराक उनकी नरिशमेंट के लिए उसमें ब्लड वेसल्स हैं, उसमें उनकी लिम्फेटिक्स हैं, उनकी वेस्ट प्रोडक्ट को लेना होता है, तो ये उस तरह अरेंज हैं ये डेंस कनेक्टेड टिश्यू। तो अब उसमें कोलेजन फाइबर्स होंगे तो हम उनको कोलेजन कहेंगे, इलास्टिक फाइबर्स होंगे तो हम उसको जो है वो डेंस इलास्टिक टिश्यू को कहेंगे। तो जैसे ये टेंडन है, ये टेंडन है इस एरियाज में, ये टेंडन है, तो दिस इज दी टेंडन है, ये आपने अपर लिम पढ़ा है, तो इसमें ये टेंडन है, तो ये टेंडन जो है इसमें रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है। अब अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है ड्रॉ एंड लेबल दी टेंडन, तो फिर आप कंफ्यूज नहीं होंगे, क्योंकि टेंडन में क्या है, दैट इज द डेंस कनेक्टिव टिश्यू। सीधा आपको पूछा जाए कि डेंस कनेक्टिव टिश्यू ड्रॉ करेंगे तो फटाफट कर देंगे, जब आपको कहें कि आप बेटे आप ड्रा करो टेंडन को, तो फिर भी आपको कोई मुश्किल नहीं है, आप उसको डेंस कनेक्टिव टिश्यू ड्रा करेंगे, क्योंकि उसमें है ही कनेक्टिव डेंस कनेक्टिव टिश्यू।
अब इसमें ये रेगुलर, अब इसके ऊपर जो कवरिंग है, जो उसकी पेरिमाइसियम एपिमाइसियम है, वो इररेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। तो इस तरह ये रेगुलर और इररेगुलर में वो डिफरेंट है। अब ये देखिए, ये रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है, वो अरेंज्ड हैं सारे फाइबर्स इन बिटवीन, ये फाइब्रोब्लास्ट के सेल्स हैं, और फिर उसमें कुछ एरियाज लूज कनेक्टिव टिश्यू का वो है। तो रेक्टिकुलर कनेक्टिव टिश्यू है जिसकी हमने पहले बात की कि वो मैश बना रहे हैं, उसके अलावा जो है वो जिस एरियाज में उसकी हम बात की, एडिपोज जो है उसकी हमने लास्ट लेक्चर में बात की थी कि वो जो है वो यूनिलोकुलर है और मल्टीलोकुलर है। अब यूनिलोकुलर की हमने बात की है कि एक्चुअली इसको रेट से बनना चाहिए मगर वो प्रॉपर नहीं है, इस तरह वो पॉलीहेड्रल सेल जो है वो उसमें पॉलीगोनल सेल्स। तो अब उसका जो न्यूक्लियस है वो वन साइड पुश्ड है, तो जो उसमें पूरा का पूरा जो है फैट मॉलिक्यूल उसमें उसको आ गया, उसने पुश कर दिया न्यूक्लियस को वन साइड। तो इस तरह ये हमारा है जो उसको यूनिलोकुलर और इसको वाइट फैट भी कहते हैं, जो अडल्ट में जो फैट है। तो मल्टीलोकुलर जो है उसमें इसको हम देखें तो जो मल्टीलोकुलर्स हैं उसमें न्यूक्लियस है और उसके मल्टीपल ड्रॉपलेट ऑफ फैट्स हैं। तो इस तरह वो उसको ये रिंग की तरह है, सिग्नेट रिंग, जैसे रिंग बनी हो खाली हो उसमें नगीना हो, तो ये जो मल्टीलोकुलर है उसमें सारा मल्टीपल फैट्स हैं, तो वो उसको फिर वो डिस्टर्ब नहीं करते न्यूक्लियस को। ये इसमें है जो है यूनिलोकुलर फैट एडिपोज टिश्यू वो है। ये एम्ब्रियोनिक कनेक्टिव टिश्यू जिसकी हमने बात की कि वो प्लूरिपोटेंट सेल्स हैं, और ल्यूकॉइड जो है वो उसमें विट्रियस ऑफ आईबॉल जो हमने कहा उसमें है, और वो न्यूक्लियस पल्पोसिस में है। अब हम देखें कि ये सारी चीजें हैं और इसमें ह्यूमन बॉडी पे उसका इफेक्ट क्या है, कोलेजन फाइबर्स ज्यादा हो जाते हैं तो क्या होगा, कम होंगे तो क्या होगा, तो उन्होंने एक सिस्टम को मेंटेन किए हुए हैं। तो इस तरह उसको हम देखें कि उसका जो है अगर वो फाइबर्स की म्यूटेशन, कोलेजन फाइबर्स की जैसे म्यूटेशन आजकल उसकी कोरोना की हो रही है कि एक जगह पे उसकी उसमें और डीएनए हो जाता है, दूसरी जगह जाता है तो वो चेंज कर देता है, तो इस तरह उसमें उसकी म्यूटेशन हो जाती है अगर, तो फिर वो उसकी डिजीज हो जाती है, दैट इज कॉल्ड ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा। तो इसमें मेनी केसेस ऑफ ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा आर ड्यू टू डिलीशंस ऑफ आर पार्ट ऑफ द टाइप 1 जीन्स, तो इसकी वजह से वो होगा, और उसके में जो है वो उसमें ग्लाइसिन जो है वो उसमें इन्वॉल्व होगी, तो इस तरह वो डिजीज उसको कास करेगी। या फिर ये है कि ओवर कॉम्युलेशन ऑफ द कोलेजन है, कोलेजन फाइबर्स जैसे ये स्किन है, डर्मस है, उसमें हमने कहा कॉटलेज में है और जगह में है, ब्लड वेसल्स में है, तो अब एक मकदार है, एक लिमिटेड मकदार है, तो वो अगर उसको ज़्यादा हो तो फिर उसको वो दबा देंगे ना, जैसे उसमें है ब्लड वेसल्स हैं, अगर उसमें कोलेजन फाइबर ज़्यादा हो जाए तो फिर उसको वो कंप्रेस करेंगे, कंप्रेस करेंगे तो वो पम्प हार्ट जो है वो प्रॉपरली उसको जोर लगाना पड़ेगा, हार्ट की इलार्जमेंट हो जाएगी। तो इस तरह मल्टीपल ऑर्गन्स डिजीज जो है वो उसमें हो जाएगी, और अगर वो उसकी फाइब्रोसिस की फाइब्रोसिस ज़्यादा हो जाए तो फिर वो जोर लगाना पड़ेगा कुछ जो काम कर रहा है ऑर्गन्स। उसके बाद कीलाइड है, अब कीलाइड जो है जैसे ये नॉर्मल स्किन है, जैसे ये हैंड है, और इसमें यहाँ पे कोई ब्रीच आती है, कट आता है, तो यहाँ पे एक कट आ गया। अब कट को अब डॉक्टर के पास गया, उसने स्टिच कर दिया, वो नाइसली जो है वो हील हो गया, तो वो आप देखेंगे तो आपको उसको स्कार भी नजर नहीं आएगा। मगर ये है कि अगर वो कोलेजन फाइबर्स उसमें हाइपरट्रॉफी करते हैं, तो आपने उसको डॉक्टर से स्टिच भी किया, आप दो हफ्ते बाद, तीन हफ्ते बाद,
डॉक्टर के पास चले जाएंगे, आप देखेंगे ये डॉक्टर साहब ये क्या हुआ, ये तो बहुत एक अगली सा जो है हमारा हाथ है, हाथ के ऊपर ये बैड सा जो है वो स्कार बन गया, इतना बड़ा स्कार तो नहीं बनना चाहिए था। तो मैं वो डॉक्टर उसको क्या करें, क्योंकि उसमें कॉलेजन फाइबर्स हाइपरट्रॉफी कर रहे हैं, तो वो जो कॉलेजन फाइबर्स की हाइपरट्रॉफी है एट द लोकल लेवल ड्यू टू द इंजरी, तो दैट इज कॉल्ड द कीलाइट। अब उसको आप वो क्या डॉक्टर साहब कहते हैं जब इसको हम रिमूव करके नए से स्टिच करेंगे तो वो हो सकता है दोबारा से भी ऐसा हो जाए। तो दिस इज दिस कंडीशन। अब उसमें जो विटामिन सी है कॉलेजन फाइबर्स उसके लिए इम्पॉर्टेंट है उसकी डेवलपमेंट के लिए, तो उसकी अगर डेफिशिएंसी होगी तो फिर क्या होगा। विटामिन सी की डेफिशिएंसी है और कॉलेजन फाइबर्स जो हैं वो उसमें ब्लड वेसल्स हैं, जैसे ये ब्लड वेसल्स है इसमें ब्लड सर्कुलेट कर रहा है, ये उसकी कवरिंग है। तो अब ये जो है ये वीक है, विटामिन सी की डेफिशिएंसी है ये वीक है, तो फिर क्या होगा कि ये ब्लड उसमें लीक कर जाएगा, तो ये ब्लीडिंग टेंडेंसी जो है वो उसमें होगी। जैसे ये हमारा गम्स हैं उसमें जो डेंटोब्लास्ट हैं नीचे जो उसका लिगामेंट है जो टीथ और उसको साथ उसके जो है उसको मैंडिबल्स के साथ उसको जोड़े हुए हैं, तो वो वीक हो जाएगा। तो फिर वो या तो एक तो दांतों में ब्रश करेंगे आपको खून आएगा ज़्यादा या दांत हिलने शुरू हो जाएंगे, तो दैट इज़ ड्यू टू दी डेफिशिएंसी ऑफ दी विटामिन सी है, तो दैट इज़ कॉल्ड दी स्कर्वी डिजीज कैरेक्टराइज बाई डी जनरेशन ऑफ कनेक्टिव टिश्यू। तो कनेक्टिव टिश्यू